नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया न्यूस पर और मैं हूँ आपके साथ स्वाविकें 35 डिगरी तापमान के बीज भरी दुपैर में करनाटक के बगल कोट में ग्रेय मंत्री अमिच शाह का भाशन शुरू हुआ अपने भाशन में अमिच शाह कॉंग्रेस के साथ ही बीजेपी छोड़ने वाले नेताओं को भी इपने निशाने पर लेते नज़र आए शाह रेली में रहते हैं कॉंग्रेस के पास चुनाव लड़ने के लिए नेता नहीं है ये इस आफ़तोर पर अमिच शाह का कहना है इसलिए उधर के नेताओं के सहारे मैदान में हैं लोगों को संबोधित करते हुए शाह रेली में आगे कहते हुए नज़र आते हैं कि कॉंग्रेस का दिवालिया पन इस बात से सावित होता है कि चुनाव लड़ने के लिए वे बीजेपी छोड़ कर आए नेताओं पर आश शेटर बीजेपी से टिकेट मिलने पर जो ने टिकेट नहीं दिया गया उस पर हाल ही में पार्टी छोड़ कॉंग्रेस में शामिर हो गये। कॉंग्रेस ने शेटर को हुबली सेंट्रल विधानसभा से टिकेट दे दिया। जो दल बदलू रहे हैं पार्टी ने किस तरीके से दल बदलू का फायदा उठाए करना तक के 224 सीचों के लिए हो रहे चुनाव में कॉंग्रेस, बीजेपी और जेडी एस ने उमीद्वारों की खोशना कर दी जेडी एस ने सबसे अधिक 28 बदलूओ को टिकेट दिया जहीं हाँ इसमें कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों पार्टी से आए नेता शामिल रहे बीजेपी ने दोसी पार्टी से आए 17 नेताओ को टिकेट दिया इसमें से अधिकांज वो नेता शामिल रहे जो 2019 में और शिय को भी टिकेट दे दिया आनन्द सिंग्ग वसव राज-बोमय की सरकार में मंतरी हैं अनन्द सिंग रेटी ब्रदर्स के करीबी भी माने जाते हैं कॉंग्रेस ने इस बार दलबदलू को सबसे कम टिकेट दिया है जी हां पार्टी ने कुल मिलाकर 6 टिकेट दूसरी प सवाधी का नाम भी शामिल कॉंग्रेस अध्यक्ष डीके शिफकुमार ने दिल्ली में पत्रकारों से कहा था कि बीजेपी से आने वाले 150 लोग तयार है लेकिन हमारे पास जगा नहीं है इसलिए सब को नहीं लिया जा रहा एडियार के मुताबिक इन साथ सालों में 1133 नेताओ ने दल बदला सबसे अधिक 399 कॉंग्रेस से और 187 बीजेपी से शामिल रहे कई राज्यों में कॉंग्रेस की पूरी यूनिट ही दल बदल कर दूसरी पार्टी में शामिल हो गई इन साथ सालों में 144 नेताओं ने बीजेपी का दामन भी छोड़ा है सोचिए ये दल एक और भरी धूप में दुपैरी में हमें चाह ये बयान देते हैं कि हमारी पार्टी से जो जाता है कॉंग्रेस उसे अपना उमीदवार बना लेती है क्योंकि कॉंग्रेस बीजेपी के सहारे चल रही है क्या वाकई ऐसा है कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर पेश क करें अभी के लिए मेरे साथ बस्ता ही देखते रहें इंडिया न्यूस दन्यूबाल